फ्रेंड, गाड़ी आज हमारे पास Hyundai की वरना पेट्रोल इंजन है। गाड़ी में कस्टमर कम लेने की चेक लाइट आ रहा है। एक बार इंजन को स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पे इंजन को स्टार्ट करता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो चेक इंजन लाइट आ रही है। ABS की भी लाइट है, लेकिन ABS का कुछ बोले नहीं, चेक इंजन लाइट का मेन करना है। तो क्या प्रॉब्लम है उसके लिए एक बार गाड़ी को स्कैनिंग करना पड़ेगा। तो गाड़ी को कर देता हूँ बंद। इंजन मिस फायर है, देख सकते हो RPM का स्लो फास्ट हो रहा है, ये देख सकते हो। तो इंजन को बंद किया मैंने, इग्निशन ऑन किया है। गाड़ी को कर लेते हैं स्कैनिंग। सोलह पिन ऑटोमेटिकली ओके। ECM में चेक करता हूँ क्या फॉल्ट है। रीड फॉल्ट कोड। तो यहाँ पे सिलेंडर 4 का मिसफायर डिटेक्टर दिखा रहा है। 4 नंबर सिलेंडर मिसफायर दिखा रहा है। तो इसका एक बार स्पार्क प्लग चेक करेंगे सबसे पहले, और ABS में देखते हैं। ABS का भी लाइट आ रहा है, उसमें क्या प्रॉब्लम है वो भी देख लेते हैं। यहाँ पे रीड फॉल्ट कोड करेंगे। तो यहाँ पे व्हील स्पीड सेंसर फ्रंट लेफ्ट ओपन सर्किट, व्हील स्पीड सेंसर रियर लेफ्ट ओपन सर्किट। फ्रंट लेफ्ट का रियर लेफ्ट का दिखा रहा है। तो वायरिंग चेक करेंगे इसका भी, और साथ में पीछे का कुछ सेंसर वगैरह गएगा वो भी चेक करेंगे, वोल्टेज चेक करेंगे। तो मेन जो हमारा प्रॉब्लम है मिसिंग का है, मिसिंग में अपना काम करेंगे जो मिस फायर है। लेकिन कस्टमर को बोल देंगे कि दोनों सेंसर का भी प्रॉब्लम है या वायरिंग का प्रॉब्लम है, जो भी है। इसका सबसे पहले स्पार्क प्लग खोलेंगे, स्पार्क प्लग की क्या कंडीशन है वो चेक करेंगे, क्यों मिस फायर हो रही गाड़ी और फॉल्ट कोड क्यों आ रहा है। प्लग खोल के ले रहे हैं हम लोग, देख सकते हो। अभी कॉइल खोल लेते, चारों प्लग खोलेंगे। 4 नंबर का फॉल्ट कोड आ रहा था, लेकिन चारों चेक कर लेते हैं प्लग की क्या कंडीशन है। तो यहाँ पे कॉइल का बोर्ड खोल के ले रहे हैं, आप लोग देख सकते हो। क्या है, लोग निकाले आराम से निकालना चाहते हैं या बराबर लोग नहीं होते, फिर बाद में आराम से निकाल लेंगे। सॉकेट प्रॉपर निकालना है। अंदर नहीं बैठने के लिए आया। एक मिनट, ये जो प्लास्टिक है ये टूट जाता है, जो लेके चलता है इसको, ये टूट जाता है। ये साला थोड़ी बेले कहाँ से लाया सकते। तो यहाँ पे 4 नंबर का प्लग खोल दिया है, चपक गए। और आप लोग देख सकते हो इसका जो पॉइंट है पूरा ख़त्म हो गया है, और शॉर्ट भी हुआ है साथ में। इसकी वजह से RPM फ्लैक्चुएट हो रहा था। यहाँ पे जो इसका अंदर का पॉइंट है पूरा ख़त्म हो गया है। 3 नंबर का खोलो। खत्म हो 3 नंबर का खोला है। इसका थोड़ा तो ठीक है, लेकिन जो फॉल्ट कोड 4 नंबर का था उसमें ज़्यादा ही प्रॉब्लम था। ये भी शॉर्ट हुआ है, लेकिन पॉइंट अच्छा है इसका। चारों प्लग नया डालेंगे, और अभी 2 नंबर का खोल के निकाल दे। यहाँ पे 1 नंबर का प्लग है, और ये 2 नंबर का प्लग। चारों शॉर्ट हुए हैं, लेकिन जो 4 नंबर का फॉल्ट कोड रहा था अंदर, वो इस वजह से आ रहा था। इसका पॉइंट पूरा ख़त्म हो गया, स्पार्क हो ही नहीं रहा था। तो चारों प्लग नया डालेंगे, और हमारा जो प्रॉब्लम था सॉल्व करके देखेंगे। कॉइल का इशू नहीं है, प्लग का ही है। तो हम लोगों ने स्पार्क प्लग लाए, यहाँ पे देख सकते हो हैवी वाला है। चारों भी है। चारों प्लग चेंज करके लेंगे। वही फिटिंग करके ले लेता हूँ इसको मैं प्रॉपर। सो गाइस, फाइनली प्लग डाल के ले लिया है चारों भी, और सॉकेट भी प्रॉपर फिक्स कर दिया है। और अब इंजन को स्टार्ट करेंगे और चेक लाइट भी रीसेट करेंगे, और देखेंगे कि RPM फ्लैक्चुएट हो रहा है क्या। और फिर देखेंगे जो हमारा प्रॉब्लम था सॉल्व होगा। चेक लाइट क्लियर करके गाड़ी चला के भी देखेंगे। सब फिटिंग करके ले लिया है, और अभी इंजन को स्टार्ट करेंगे इसका। तो इग्निशन को ऑन करते, इग्निशन को ऑन किया मैंने, और इंजन को स्टार्ट करेंगे। इंजन को स्टार्ट किया है, और चेक लाइट भी देख सकते हो ऑटोमेटिकली चला गया है। मैंने अभी स्कैनिंग नहीं किया, कुछ नहीं किया, इंजन सिर्फ स्टार्ट किया है। और RPM जो फ्लैक्चुएट हो रहा था वो RPM फ्लैक्चुएट नहीं हो रहा है, बराबर स्टेबल है। AC भी ऑन है, AC बंद कर देता हूँ।
और देख सकते हो आरपीएम एकदम स्टेबल है। अभी एसी को ऑन करते, एसी को ऑन किया मैंने और हमारा जो आरपीएम है एकदम प्रॉपर जगह पे है और हमारा चेक लाइट भी चला गया। साथ में एबीएस का भी काम किया हम लोगों ने, लेकिन एबीएस का सेंसर का इशू था तो वो सेंसर डाल दिया मैंने, तो एबीएस का भी लाइट चला गया ऑटोमेटिकली। तो अभी एक बार गाड़ी को स्कैनिंग करेंगे, जो हिस्ट्री में फॉल्ट कोड था वो भी क्लियर करेंगे। तो यहाँ पे Hyundai सिलेक्ट कर दिया मैंने। सोलह पिन ऑटोमेटिकली ओके। ईसीएम में चेक कर लेता हूँ, रीड फॉल्ट कोड। यहाँ पे फॉल्ट कोड हिस्ट्री में है, पहले भी हिस्ट्री में था लेकिन चेक लाइट ऑटोमेटिक चली गई है, चेक लाइट आ ही नहीं रही है। इंजन स्टार्ट किया, आ रही थी लेकिन चली गई है। इसको मैं क्लियर कर देता हूँ, कंप्लीट हो गया। बैक जाएंगे और एबीएस में जो फॉल्ट कोड आ रहा था वो भी चेक कर लेता मैं। एबीएस रीड फॉल्ट कोड, यहाँ पे दोनों जो फ्रंट राइट और फ्रंट लेफ्ट का आ रहा था, फ्रंट लेफ्ट का आ रहा था और रियर लेफ्ट का आ रहा था, आगे का लेफ्ट का और पीछे का लेफ्ट का, तो वो भी फॉल्ट कोड हिस्ट्री में जा चुके हैं दोनों। अभी मैंने गाड़ी चलाई नहीं, गैरेज पे ही गाड़ी है, सिर्फ स्टार्ट किया और लाइट सब चली गई ऑटोमेटिक। तो इसको क्लियर कर देता हूँ, ये भी फॉल्ट कोड क्लियर हो गया है। और एक बार इंजन को बंद करूँगा, वापस से एक बार इग्निशन ऑन किया मैंने। एबीएस की लाइट भी ऑटोमेटिक चली गई, लेकिन हिस्ट्री में फॉल्ट कोड रहता है तो क्लियर करना पड़ता है। और इंजन को स्टार्ट करता हूँ, इंजन स्टार्ट किया और चेक लाइट भी चली गई। तो गाइस जो प्रॉब्लम था सॉल्व हो गया है। प्लग का इशू था हमारा, प्लग में जो प्रॉब्लम था प्लग में था, क्योंकि 4 नंबर का फॉल्ट कोड आ रहा था। तो प्लग जो 4 नंबर का था तो उसका जो पॉइंट था पूरा ख़त्म हो गया था, बाकी 3 तो शॉर्ट हुए थे, इसकी वजह से गाड़ी में एवरेज भी नहीं था और आरपीएम फ्लैक्चुएट हो रहा था। तो चारों प्लग नया डाल दिए, हैवी क्वालिटी के डाले उसमें। और जो हमारा एबीएस का प्रॉब्लम था वो भी सॉल्व हुआ है। साथ में रियर लेफ्ट का मैंने सेंसर डाला हुआ है, हब आता है लेकिन सेंसर मिल जाता है। हब बहुत महंगा है, 18,000 रुपये का हब है। और फ्रंट लेफ्ट का एबीएस सेंसर डाला है, तो वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। तो गाइस फाइनली गाड़ी हमारी रेडी हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।